प्रेगनेंसी अवस्था में जो है हम लोग कौन सा कफ सिरप वगैरह का यूज नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर कोई भी अल्कोहल बेस अगर कफ सिरप होता है जिसमें कोडिन वगैरह का मात्रा मिला हुआ रहता है, तो इससे जो है प्रेगनेंसी अवस्था में जो है देने से बचना चाहिए। क्यों? क्योंकि यह फेटल को काफी नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद जो है और कौन सा कफ सिरप वगैरह नहीं देना चाहिए, जिसमें जो है एमरोडिल डी प्लस कफ सिरप को नहीं देना चाहिए। इसमें क्या कंपोजिशन आता है, इस कंपोजिशन का सिरप को जो है देने से बचना चाहिए। इसमें क्या कंपोजिशन आता है, डेक्स्ट्रोमेथर्फोन मिला हुआ रहता है, क्लोरोफेनेरामाइन मिला हुआ रहता है और फेनिलेफ्राइन मिला हुआ रहता है। फेनिलेफ्राइन क्या करता है, यह फेटल के ब्लड फ्लो को जो है कम कर देता है, जिससे जो है फेटल को नुकसान होने का संभावना रहता है।